अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज ये वाटर डैमेज सेट मेरे पास आया है, तो मैंने इसका आईसी जो है ना, ये मैंने इसका आईसी अच्छी तरह से इसको क्लीन करके ना नीचे से डिसोल्डरिंग वायर से, तो मैंने नीचे से क्लीन किया है। तो मैंने अब इसका आईसी भी रिवॉल्व किया है। ठीक है, मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये आईसी मैंने अच्छे तरीके से रिवॉल्व किया है। अब मैं इस पर दोबारा लगाने लगा हूँ, तो मैंने कहा चलो भाइयों के साथ शेयर किया जाए। तो इसमें ये जो निशान बना हुआ है ना, ये वाला, इसमें ये जो निशान बना हुआ है, ये चीज़, ये और जो आईसी के कॉर्नर में ना एक निशान बना होता है, ये चीज़ आपने चेक करनी है कि उसी तरह ही आपने जो है ना आईसी, ये देखें, इसमें ये जो निशान लगा हुआ है और ये निशान आपने ये चेक करना है। ये 62 DA का ये फ़ोन है। तो सबसे पहले हम ना इस पे थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो फ्लक्स कोशिश किया करें, अच्छे वाली अप्लाई किया करें, ताकि जो है ना उसका रिज़ल्ट अच्छा होता है। रिलाइफ की यूज़ कर लें, मैकेनिक की यूज़ कर लें। ठीक है, उस पर थोड़ी सी फ्लक्स अप्लाई करके, ठीक है, फिर आपने जो है ना उंगली के साथ इसको इस तरह से फैला देना है इस एरिए में। ठीक है, फिर इसको क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपने आईसी इसके ऊपर बिठाना है। तो मैं आप इसके ऊपर आईसी बिठाने लगा हूँ। ये देखें, ठीक है, अब मैंने इसके ऊपर आईसी लगा दिया है। ठीक है, तो अब जो है ना मैं वाटर गन को जो है ना इसकी इसकी जो है ना हीट को रखूँगा 300 पे। ठीक है, मेरे पास काटा 2018 D+ वाली है। 300 पे रख के ना इसको थोड़ा सा ऊपर ऊपर से इस तरह घुमाना है। ठीक है, ये जब थोड़ा सा गर्म हो जाए तो फिर आपने इसके ऊपर थोड़ी सी फ्लक्स अप्लाई करनी है। ठीक है, साइड से थोड़ी सी लगानी है। ठीक है, जैसे मैंने ये लगाई है। अब हम इसकी जो है ना इसको चेक करेंगे। इधर करके घुमाते रहना। अब इसको हम ट्यूबर से थोड़ा सा हिलाएंगे। हिलाने के बाद ये हिल के अपनी जगह पे ये प्रॉपरली इसके आईसी के बॉल नीचे सर्किट में जो है ना फिक्स हो जाएंगे। ठीक है, ये देखिए हमारा
आईसी जो है ना अब प्रॉपरली अपनी जगह पे बैठ गया है। ठीक है, अब हम इसको आपको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद आपको ऑन करके चेक करवाते हैं। तो अब जो है ना हम इसको सप्लाई पे लगा के ना आपको चेक करवाते हैं कि ये हमारा काम सक्सेस हुआ है कि नहीं हुआ। तो अब हम इसको ऑन करके चेक करवाते हैं आपको। ये देखें, अब जो हमारा इसके कीपैड चेक करते हैं, कीपैड को सारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। आप अगर काम अच्छे से करेंगे, आईसी को अच्छी तरह क्लीन करेंगे, काम करना कोई मुश्किल नहीं है। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको 100% काम सीखने को मिलेगा, क्योंकि मैं काम बिल्कुल जो है ना अच्छे तरीके से ही करता हूँ। ठीक है, तो एक दफ़ा ये हमारा एक ही दफ़ा रिवॉल्व करने से हमारा जो है ना फ़ोन प्रॉपरली ऑन हो गया है। इसके कीपैड भी सारे वर्क कर रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें और साथ में शेयर करें। ठीक है, सब्सक्राइब के साथ आपने जो है ना बेल वाला नोटिफिकेशन प्रेस करना है, ताकि आप इस तरह की कोई वीडियो आपसे जो है ना मिस ना हो। ठीक है, तो तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।